दोस्तों आज हम आपके लिए दुनिया में मौजूद 5 ऐसी नावें लेकर आए हैं जिन्हें दुनिया की सबसे महंगी और बेशकीमती नावों के नाम से भी जाना जाता है। आपको बता दे, इन नावों में मौजूद सुख सुविधाएं शायद आपको किसी 5 स्टार होटल में भी देखने को ना मिले, लेकिन आज हम आपको उन सभी सुख सुविधाओं से रूबरू करवाने जा रहे हैं जिन्हें देख आप जान पाएंगे कि दुनिया में मौजूद सभी अमीर लोग अपने पैसे कहाँ खर्च करते हैं। मोटर याचे, पानी में मौजूद सबमरीन की तरह दिखने वाली ये नाव दरअसल रशिया के एक आदमी ने अपने वीआईपी मेहमानों की खातिरदारी करने के लिए बनवाई थी और जिसे बनवाने में उसने 32 अरब रुपए से ज्यादा खर्च कर दिए। आपको बता दे, इतनी बड़ी दिखने वाली ये नाव एक बार में केवल 14 मेहमानों के साथ 42 उन लोगों को साथ में लेकर चलती है जो इसमें काम करते हैं, ताकि उन 14 लोगों को कोई परेशानी ना हो। और अगर आपको इस नाव से उतरने का मन हो तो आप कभी भी हेलीकॉप्टर की मदद से इस नाव पर आ जा सकते हैं। सबमरीन की तरह दिखने वाली इस नाव में 3 इंडोर स्विमिंग पूल बनाए गए हैं ताकि आप उसमें पानी से होने वाले सभी दिलचस्प खेलों का लुत्फ उठा सके। हिस्ट्री सुप्रीम, मलेशिया के सबसे अमीर आदमी की ये नाव मजबूत सोने से बनाई गई है जो कि दुनिया की सबसे महंगी नाव भी है। आपको बता दे, इस नाव की कीमत अरबों रुपए से भी ज्यादा की बताई जाती है। इस नाव को बनाने में 10,000 किलो से ज्यादा सोने का इस्तेमाल किया गया और जहां इस नाव में कांच लगाया जाना था वहां इसमें 18 कैरेट के डायमंड को लगाया गया ताकि इसकी 4.8 बिलियन डॉलर की कीमत को कोई भी नाव पीछे ना छोड़ सके। इस नाव के मालिक रॉबर्ट नॉक का कहना है कि जिस हिसाब से उन्होंने इस नाव में पैसे लगाए हैं शायद ही कोई और नाव इसकी आधी कीमत तक भी पहुंच पाएगी। स्ट्रीट ऑफ मोनाको, अगर आपको अपना खुद का एक शहर बसाना है तो स्ट्रीट ऑफ मोनाको आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन होगा जो कि अपने आप में ही एक शहर जैसा लगता है, जहां आप अपने लिए अपार्टमेंट खरीद सकते हैं, सड़कों पर गाड़ी चला सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, हेलीकॉप्टर जैसे बड़े वाहनों को भी उस पर उतार सकते हैं। 81 अरब रुपए की लागत वाला ये पानी का जहाज दुनिया में केवल एक ही है और जिस पर जाने के लिए लोगों की एक बहुत ही लंबी वेटिंग लिस्ट बनी हुई है। अल सैद, कहा जाता है कि इस नाव को ओमान के एक रॉयल परिवार द्वारा चलाया जाता है जिसमें एंटरटेनमेंट के साथ साथ सुरक्षा के भी कई इंतजाम किए गए हैं। 70 लोगों के लिए बनाई गई इस नाव में 154 कर्मचारी हमेशा काम करते हैं और इस नाव को 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पानी में दौड़ाया जा सकता है। बताया जाता है कि 22 अरब रुपए की लागत वाली ये नाव दुनिया की 5वीं सबसे लंबी नाव है। अल मिरकाब, कतार के प्राइम मिनिस्टर की ये नाव सन 2009 में वॉट ऑफ द ईयर का खिताब जीत चुकी है। 18 अरब रुपए की लागत वाली ये नाव 37 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती है और इतना ही नहीं, इस नाव का ज्यादातर हिस्सा स्टील से बनाया गया है जो कि दुर्घटना के समय इस नाव को काफी नुकसान से बचा लेता है। 25 मेहमान और 55 काम करने वाले लोगों के लिए बनाई गई ये नाव दुनिया की 8वीं सबसे बड़ी नाव है जिसे आज भी कतार के प्राइम मिनिस्टर काम में ले रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको मौका मिले तो आप इनमें से किस नाव में घूमना चाहेंगे, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।